اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، پروگرام کرائے واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما. آج بھی جرم کی بہت سی کہانی اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہو رہے ہیں، بلکہ آج کی جو ٹاپ سٹوری ہے، آج کا جو پروگرام ہے، وہ بیسڈ کرتا ہے انسانیت کے خلاف ہونے والے جرم پر. جی ہاں، ہم بات کر رہے ہیں کالا کوٹ ورسز وائٹ کوٹ. سفید اور کالے کوٹ کی آج جنگ رہی، لیکن اس جنگ میں ہارا کون؟ جی ہاں، انسانیت ہاری ہے. پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی، دل کا ہسپتال، جہاں پر نہ صرف پنجاب بلکہ پورے پاکستان سے مریضوں کو لایا جاتا ہے، آج تورا بورا اور بیروت کا منظر پیش کرتا رہا. وکلا کی جانب سے حملہ کیا گیا اور ڈاکٹرز کی پٹائی کی گئی. لیکن یہ معاملہ شروع کیسے ہوا، کس طرح یہ ساری صورتحال پیدا ہوئی، اس کی بنیاد ایک تقریر کو کہا جا رہا ہے. لیکن اس تقریر سے پہلے بھی وکلا اور ڈاکٹرز کے درمیان جھڑپ ہوئی تھی. یہ جھڑپ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے اندر ہوئی تھی، جب دو وکلا اپنے کسی مریض کو چیک کروانے کے لیے ہسپتال آئے. وہاں پر کیا معاملہ ہوا، کیوں کر وکیل جو ہے وہاں پر الجھے ڈاکٹروں کے ساتھ، ڈاکٹروں نے کیوں کر ان کی دھلائی کی، یہ معاملہ بھی ڈسکس کریں گے. لیکن سر دست ہم آپ کو وہ تقریر سناتے ہیں جس تقریر کی وجہ سے یہ تمام تر ایشو پیدا ہوا. اور بار کونسلز کا کہنا یہ ہے کہ یہ تقریر ایک ہیٹ سپیچ ہے، اور اس ہیٹ سپیچ کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے ہم پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی گئے، لیکن یہاں پر احتجاج نہیں ہوا بلکہ انسانیت شرماتی رہی. وہ تقریر کیا ہے، سن لیجئے. ایک ہمارا سب سے بڑا ڈاکٹر تھا اور ایک سب سے چھوٹا ڈاکٹر. ایک ڈاکٹر زشان ہے، وہ کہتے آپ ڈاکٹر صاحب، آپ ڈاکٹر ہیں؟ میں نے کہا ہاں. کہتا آپ ینگ ڈاکٹر ہیں؟ میں نے کہا ہاں، یہ اسپیشلائزیشن کر چکے ہیں اور میں ابھی کر رہا ہوں. کہتے آپ کے بارے میں تو ہمیں سارا پتہ ہے. میں کہا الحمدللہ، میں یہی کوشش کر رہا تھا کہ آپ کو میرے بارے میں سارا پتہ چلے. ہم دو آئے، تم گیارہ ہو. ہم دو آئے اور تم گیارہ ہو. اس وقت ان کے چہروں پہ ایک چیز بڑی آیا تھی، وہ سیکٹریٹ میں گئے، کچھ نہیں ملا، واپس آ گئے. وہ آئی جی آفس گئے، جا کے کہتے فلاں کو اتارو، فلاں کو پکڑو، فلاں کو. اس نے کہا میں کچھ نہیں کر سکتا. کہتے 788 لگاؤ. انہوں نے کہا وکیل صاحب تمہیں بھی پتا ہے لگنی نہیں ہے، آج لواؤ گے کل اتر جائے گی. کہنا میرا چہرہ پہ بچ جائے گا. آئی جی کہتا کہ جب میں نے کہا نا میں کچھ نہیں کرنا، کہندے سارے لاؤ تو صحیح نا، اسی ہن تے واپس جائیے. وہ جہاں جاتے تھے وہاں سے کہتے تھے اب ہم واپس کیسے جائیں. میں وہیں بیٹھے بیٹھے جب انہوں نے کہا نا کہ ہمیں تیرا سارا پتا چل گیا، ہم تجھے دیکھ لیں گے، مجھے اندر سے میں ہنس رہا تھا. اور آپ کو پتا ہے ہنستے ہنستے مجھے شعر یاد آ جاتا ہے. یہ تو ہے. مجھے پھر وہ شعر یاد آ گیا کہ سنا ہے ان کے اشکوں سے بجھی ہے پیاس صحرا کی. واہ واہ. سنا ہے ان کے اشکوں سے بجھی ہے پیاس صحرا کی، جو کہتے تھے ہم پتھر ہیں ہمیں رونا نہیں آتا. وہ در در پہ جا کے روئے، وہ در در پہ جا کے روئے کہ سانو بہت مارے. وہ ان کا ایک لائر جو بڑے بالوں والا تھا، وہ سب سے پہلے اس نے بات شروع کی. ہاں عدیل اس کا نام ہے. تو وہ سامنے اس سے کہتا سر میں تمہیں کی تو صحیح کی مار رہے. یہ اس کا سٹائل تھا، وہ اپنے بالوں کو ایسے کرتا سر میں تمہیں کی دسا ہوں کی مار رہے. میں تے جیوے اتنے پہنچیا، میں تے اندازہ لا لیا کہ انہوں نے کوئی پی آئی سی جا کے نہیں کٹ سکتا. خدا کی قسم جب اس نے یہ کہا سارے وکیل پولیس اور ہم ہنس پڑے. کہتے سر میں جدو اتنے پہنچیا اسی کسے نو ہاتھ نہیں لایا، پر میں اتھے اے جان گیا سی کہ ایتھے سڈا پار نہیں چلنا، ایتھے انہاں نو آ کے کوئی کٹ نہیں سکدا. تو وہ جو کہتا تھا کچھ نہیں ہوتا، اب وہ روتا ہے چپ نہیں ہوتا. وہ بہت ڈرا رہے تھے ہمیں کہ جناب انہوں نے اپنی طرف سے اجاز صاحب موقع پر مریضوں کو چیک کرتے ہوئے ادویات، ہمارا بندہ گیا اس کو مارا گیا، ہم اپنے بندے کی تلاش میں گئے، ویڈیو میں آواز نہیں آتی نا، ہم تو جو ہسپتال میں گھوم رہے تھے اپنے مظلوم کو ڈھونڈ رہے تھے کہ ہمارا بندہ، انہوں نے ہمارا بندہ غائب کر دیا ہوا تھا.
اور وہاں پہ یہ مسلح کھڑے ہوئے تھے. جب انہوں نے کہا مسلح کھڑے ہوئے تھے, میں کہا ہاں وہ اسلحہ تو ہر وقت ہمارے پاس ہوتا ہے, ہمارے ورکر اس اسلحے کے بنا چلتے ہی نہیں ہیں. میری ہر بات سے چڑ رہے تھے اور کہتے ڈاکٹر صاحب نہ بولن, اور پولیس والا کہتا ڈاکٹر صاحب تسی سے چپ کرو. جی یہ تھی وہ تقریر جو ایک ڈاکٹر عرفان نے کی اس وقت جب ڈاکٹرز اور وکلا کے درمیان معاملہ تصفیہ کے جانے بڑھا اور ان کے درمیان صلح ہو گئی. لیکن اس کے بعد جب یہ تقریر وائرل کی گئی تو پھر لاہور بار ایسوسی ایشن کا ایک اجلاس ہوا. اس اجلاس کے دوران یہ طے کیا گیا کہ احتجاج کیا جائے گا. ہمارے رپورٹر نعیم اختر اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن کے اوپر موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ آج لاہور بار کے دوران جب اجلاس ہوا تو وہاں پر کیا ڈیسیژنز لیے گئے اور کیا یہ فیصلہ تھا کہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں جا کر حملہ کیا جائے گا, ڈاکٹروں کی اس طرح دھلائی کی جائے گی. جی نعیم اختر. جی بالکل رائے صاحب, ایوانی عدل میں آج وکلا کا اجلاس ہوا جس میں یہ مطالبہ رکھا گیا تھا کہ وکلا کو جا کے سبق سکھانا ہے, اور وکلا نے جو یہ تقریر کی ہے, یہ جو بیان دیا ہے وائرل کیا ہے, اس کا ان کو جواب دینا ہے. وکلا نے جواب دینے کے لیے وہاں پہ اجلاس کیا, جس کے بعد وکلا وہاں سے گاڑیوں میں اور پیدل ہی مارچ کرتے ہوئے ریلی کی صورت میں وہاں پر پی سی پی آئی وہاں پر جو قرارداد پیش کی گئی, جو تقاریر کی گئی لاہور بار کے اندر, اس میں یہ کہا گیا کہ ان کو سبق سکھانا ہے یا کہا گیا کہ ہم احتجاج کریں گے. سبق سکھانے سے تو صاف ایک چیز واضح ہوتی ہے کہ وائلنس ہوگی, وہاں جا کر دھلائی کی جائے گی, وہاں جا کر ان کو لٹا لٹا کر مارا جائے گا. جی بالکل رہ سب, وہاں پہ اجلاس کے دوران ایک وکیل نے سبق سکھانے کے مطالبہ بھی مطالبہ کیا, جبکہ باقی وکلا نے احتجاج کا ہی کہا تھا کہ وہاں ریلی کی صورت میں جائیں گے اور احتجاج کریں گے. تاہم وہاں پہ پی آئی سی کے جاتے ہی وہاں پر علاقہ میدان میں جنگ کا ماحول بن گیا, پولیس کی وہاں پر وکلا نے شیشے. اچھا نعیم اختر, جب یہ لوگ چلے ہیں لاہور بار سے, ایک لمبا فاصلہ ہے, 5 سے 6 کلومیٹر کا یہ فاصلہ بنتا ہے, اس دوران پولیس نے ان کو روکنے کی کوشش نہیں کی؟ کیا پولیس کو یہ اندازہ نہیں ہوا, اگر اخبار نویسوں کو, اگر ٹی وی رپورٹرز کو یہ معلوم ہو چکا تھا کہ وکلا کی نیت کیا ہے, کس انٹینشن کے ساتھ وہ یہ جلوس نکال رہے ہیں, تو پولیس نے صورتحال کو سنبھالنے کی کوشش نہیں کی؟ رائے صاحب وہاں پر تو اتنی بڑی تعداد پولیس کی موجود ہی نہیں تھی. پہلے اجلاس کے بعد یہ وانی عدل کے باہر آئے ہیں, انہوں نے سڑک پہ بلاک کی ہے, اور وہاں سے حکومت کے خلاف اور ڈاکٹرز کے خلاف نعرے بازی کرتے ہوئے وکلا کی ایک بڑی تعداد جس میں خواتین بھی شامل تھی, یہ پیدل آئے, اور جبکہ کئی زیادہ تر وکلا موٹر بائکس پر اور گاڑیوں پر وانی عدل سے پی آئی سی تک پہنچے. راستے میں انہوں نے حکومت کے خلاف اور وکلا کے خلاف اور ڈاکٹرز کے خلاف شدید نعرے بازی کی. یہ نعرے بازی کرتے ہوئے یہ وکلا اتنے جذباتی ہو گئے کہ وہاں پر پی آئی سی کے ہاسپٹل پہنچنے کے بعد وکلا نے وہاں پہ ایک میدان جنگ کا منظر پیش کر دیا. بہت بہت شکریہ نعیم اختر. جب وکیل پہنچے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی تو وہاں کیا صورتحال رہی, وہاں پر کیا جا کر پہلے احتجاج کیا گیا, کیا وہاں پر کسی ہائپ کے ساتھ ملنے کا مطالبہ کیا گیا, کیا یہ کہا گیا کہ ہمیں وائی ڈی اے کے ساتھ ملاقات کروائی جائے ہماری, تاکہ ہم اپنے گریوینسز, ہم اپنے ایشوز جو ہے ان کے ساتھ ڈسکس کریں, یا پھر جاتے ہی توڑ پھوڑ ہوئی؟ ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر ابن علی موجود ہیں جو اس تمام صورتحال کو صبح سے کور کر رہے تھے. جی ابن علی, کیا صورتحال رہی؟ وکیل پہنچ گئے لاہور بار سے پی آئی سی جیل روڈ, 5 سے 6 کلومیٹر کا فاصلہ ہے, پولیس نے کسی جگہ ان کو روکنے کی کوشش نہیں کی, جب پہنچے ہیں تو پھر کیا ہوا؟ رائے صاحب جب یہ پہنچے ہیں تو وہاں پر جو ہے وہ پولیس دروازے پر پہلے ہی موجود تھی, لیکن پولیس کی تعداد تھی 40 سے 50 اینٹی رائٹس کے جو جوان تھے وہ وہاں پر موجود تھے, ارشاد ماندانا کے ایس ایچ او وہاں پر موجود تھے, وکلا کی تعداد اس وقت 300 سے 400 کے قریب وکلا تھے جو کہ وہاں پر پہنچے ہیں, اور کہا کہ کسی سے کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہوئی. آتے ہی انہوں نے دھاوا بولا ہے, ایمرجنسی کا گیٹ جو ہے وہ توڑا ہے, مطلب اس کو کھولنے کی کوشش کی ہے, اسی اثنا میں جو ہے وہ سیکورٹی گارڈز کو بھی مارا ہے, اندر داخل ہوئے ہیں. اب یقین مانیے پی آئی سی کی ایمرجنسی 1988 سے. یہ وکیل آؤٹ آف مائنڈ تھے کہ آتے ہی انہوں نے مار پیٹ شروع کر دی اور دروازے توڑ دیے؟ یہ کوئی مہذب طریقہ کار تو نہیں؟ وکیل تو ایک پڑھی لکھی قوم ہے, کالے کوٹ کا ایک تقدس ہے, آج کالے کوٹ کے تقدس کو انہوں نے دانستہ پامال کیا ہے.
राय साहब मालूम कुछ ऐसा ही होता है कि दानिश्ता पामाल किया गया है, क्योंकि जब ये निकले हैं वहां से तब ये प्लान लेके निकले हैं कि वहां जाकर लड़ाई ही करनी है। उसकी वजह ये है कि कल रात 10 बजे जो दोबारा डॉक्टर इरफान, जिसकी आपने अभी तकरीर चलाई, उसने दोबारा 10 बजे रात जो है वो माफ़ी मांगी डॉक्टर ज़ीशान के साथ। इससे पहले जब इनका जो है वो तस्फिया हुआ था तब भी जो है वो माफ़ी डॉक्टर्स की जानिब से मांगी गई थी। 23 नवंबर का ये वाक़या है, 23 नवंबर को ये वाक़या पेश आया था, उसके बाद जो है वो डॉक्टर्स ने 2 दफ़ा माफ़ी मांगी है। आज का वाक़या कतई तौर पर उस तकरीर पर है जिस पर जो है वो जो के 26 या 27 जो है वो नवंबर की तकरीर है, जिसको मुद्दा बनाकर कल व्हाट्सएप ग्रुप में वो वायरल हुई और वकील साहिबान को ये लगा कि शायद ये जो है वो तकरीर आज या कल की है, जिसकी वजह से उनको दोबारा तैश आया। और यंग लॉयर्स, स्पेसिफिकली सीनियर लॉयर इसमें जो है वो, उनसे जब हमारी बात हुई है तो उनका ये कहना है कि हमें कतई इस जो है वो मामले का मालूम नहीं था, अचानक ये प्लान बनाकर PIC पहुंचे हैं। और PIC का जो हाल किया है, ऐसा मालूम होता था कि फलस्तीन या बोस्निया का कोई अस्पताल है, तमाम शीशे तोड़े गए हैं और मोटा मोटा नुकसान का तखमीना जो इंतजामिया ने अब तक लगाया है, जिसमें वेंटिलेटर्स हैं, जिसमें मशीनें हैं, आलात हैं, बर्बाद हुए हैं, वो 1.5 से 2 करोड़ रुपया है राय साहब, जिसको वो बर्बाद करके चले गए हैं 1988 में। 1.5 से 2 करोड़ रुपए का नुकसान तो शायद इब्ने अली पूरा हो जाए, लेकिन जो इंसानी जानों का ज़िया हुआ है, जो इंसानी जानों के साथ खेला गया है, वो नुकसान ऐसा है जिसका कोई रिप्लेस नहीं है। और आज सूबाई वजीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान ये कह चुके हैं 5 से 6 अफराद के जान बहक होने की इत्तलात है। इस खबर में किस हद तक सदाकत है कि वुकला ने वहां जाकर एमरजेंसी के अंदर मरीजों के चेहरों से ऑक्सीजन मास्क उतारे? राय साहब, मुबैना तौर पर यह इल्ज़ाम वकला पर है, लेकिन इसकी तस्दीक CCTV आने के बाद होगी, जो सूरत हाल हमने वहां पर देखी। क्योंकि कोई इंसान ऐसे नहीं कर सकता, अगर कोई थोड़ा सा भी इंसानियत का मादा वकला के अंदर हो तो मैं समझता हूं कि वो ऐसा नहीं कर सकते कि मरीजों के चेहरों से मास्क उतार दें। यार हुआ ये कि जो मरीज एंटर हो रहे थे उस वक्त, उनके लवाहकीन ने भी वकला को जो है वो रिटेलिएशन दी, उनको जो है वो उन्होंने रद्द अमल का सामना वकीलों को करना पड़ा। तो उस वक्त जो है वो मरीजों की और इनकी आपस में मुठभेड़ हुई है दाखिले के टाइम पे, और जो बरकत बीबी इब्तदाई तौर पर अपनी जान से हाथ धो बैठी हैं, उनका यही बताया जा रहा है कि वो एंटर हो रही थी तो वकला भी साथ ही एंटर हो रहे थे, जिसकी वजह से ये तमाम तर मामला पेश आया और उसको एमरजेंसी पहुंचने नहीं दिया गया, इसलिए वो जांबर नहीं हो सकी और खाल के हकीकी से जा मिली। और अब सूरत हवाल ये है कि पुलिस ने वहां पर हाल कंट्रोल कैसे की, इंतहाई नाकस हिकमत अमली कि वहां पर आंसू गैस के शेल टियर गैस चला दी गई। अब तो पहले ही दिल का अस्पताल है, वहां पर जो आने वाला हर मरीज सांस से पहले ही तंग है, वहां पर आंसू गैस की शेलिंग और अस्पताल के प्रीमिसेस के अंदर। ये तो मिसमैनेजमेंट है, ना अहली है पंजाब पुलिस की। मैं समझता हूं कि अगर वो चंद वकीलों को, 500-600 वकीलों को जो है वो काबू में नहीं कर सकते, अगर सूरत हाल आउट ऑफ कंट्रोल है, तो इन लोगों को ट्रेनिंग किस बात की जाती है? एंटी राइट फोर्स को ट्रेंड करने का क्या जवाब है? अगर वो किसी रॉयट को, कोई छोटे मोटे फसाद को कंट्रोल नहीं कर सकते, तो लानत है ऐसी ट्रेनिंग के ऊपर। पैसे खर्च कर रही है पाकिस्तानी कौम और ये गुलछड़े उड़ा रहे हैं। एंटी राइट फोर्स बना दी गई, लेकिन इनको मालूम ही नहीं है कि किस तरह इस किस्म के फसादात को कंट्रोल किया जाता है, किस तरह हालात पर काबू पाया जाता है, और बिलाखिर रेंजर्स को वहां बुलवाना पड़ा। हमेशा ऐसे होता है, जब भी यहाँ पर पंजाब में कोई भी लड़ाई झगड़ा तूल पकड़ता है, रेंजर्स को बुलाना पड़ता है। हम जो है वो इस वक्त PIC की सूरत हाल ये है राय साहब कि एमरजेंसी बंद हो गई। एमरजेंसी बंद होने से तमाम मरीजों को ICU और एमरजेंसी से निकाल के वार्ड्स में शिफ्ट किया गया है। वकीलों ने तो जो तूफान बदतमीजी आज बर्पा किया सो किया, लेकिन उसके बाद अब डॉक्टर्स जो है वो उन मरीजों को चेक नहीं कर रहे, उनको वार्ड्स में शिफ्ट कर दिया गया है। उनको चेक करने का वो कह रहे हैं कि अब वो इस बात का अगला लाहे अमल जब तक तैयार नहीं करेंगे वो ऐसा कुछ नहीं करेंगे। 23 नवंबर से लेकर आज की डेट तक राय साहब 11 दिसंबर तक जो है वो यास्मीन राशिद आज पहली दफा जो है वो PIC आई थी, और उनको जो है वो फयाजुल हसन चौहान वाली सिचुएशन का ही तकरीबन सामना करना पड़ा। वो भी बताइए, वो भी बताइए कि जब ये दो वुजरा पहुंचते हैं PIC के अंदर, बकौल उनके वो तस्वीर करवाने गए थे, उनके साथ क्या हुआ? ये फुटेजेस के भी अंदर आप देख सकते हैं कि किस तरह बाल नोचे गए फयाजुल हसन चौहान के, किस तरह उनको सड़क के ऊपर घसीटा गया है, वो मामला भी आप देख लीजिए। और कुछ इत्तलात ऐसी भी हैं, बल्कि इब्ने अली आप ही की खबर थी कि ये रगमाल बना लिया गया डॉक्टर यास्मीन। बिल्कुल, डॉक्टर यास्मीन राशिद आई वहां पर जो है वो डॉक्टर्स की हमायती बन के, उन्होंने आकर चेयरमैन PIC MS PIC को बुलाया, उनसे मामला शुरू किए। तो बाहर जो है वो यंग डॉक्टर और ग्रैंड हेल्थ अलायंस जो इन्होंने बना रखा है, वो लोग इकट्ठे हो गए, 400-500 लोगों ने वहां पर शदीद नारेबाजी की। उसके बाद जो है वो 1 घंटे बाद डॉक्टर यास्मीन राशिद ने जो है वो लॉक खोला, वहां से निकलने लगी। तो यकीन मानिए कि डॉक्टर यास्मीन राशिद पर 500 से 600 डॉक्टर्स ने बाकायदा धावा बोला है, वो अपनी जान बचा के
वहां से निकली हैं। वहां पर जो है वो गो मिनिस्टर गो के नारे लगे हैं, गो यास्मीन राशिद गो के नारे लगाए गए हैं। डॉक्टर जो है वो अपनी जगह मुकम्मल मुश्तिल हैं और वकला अपनी जगह मुकम्मल मुश्तिल हैं। इसमें नुकसान राय साहब सिर्फ आज के डेट में और 23 नवंबर से लेकर आज के दिन तक मरीजों का हुआ है, जो कि दिल के अस्पताल में इलाज की गर्ज से आते हैं और उनको इलाज मुआवजा मुयसर नहीं आता। पहले 15 से 20 रोज बाद डॉक्टर्स की जानिब से माफी मांगी गई, कल रात माफी मांगी गई। वकला इस हवाले से क्या चाहते हैं यही बेहतर जानते हैं, या ये कहा जा रहा है मुबैना तौर पर कि इनके इलेक्शन आने वाले हैं, शायद को इलेक्शन स्टंट करने की कोशिश कर रहे हैं। पुलिस की गाड़ी एक जला दी गई, उस पर जो है वो वकील चढ़े रहे, हर किस्म का नुकसान जो है वो आज मैदान जंग बना रखा है। पूरे जेल रोड को पूरे 2 से 3 घंटे ट्रैफिक जैम रहा, अब तक सूरत हाल जो है वो काबू में अब से थोड़ी देर पहले आई है, वकला भी गिरफ्तार हुए हैं। डॉक्टर्स जो है वो इसके बाद क्या लाहे अमल अपनाएंगे, उन्होंने तो इस हद तक कह दिया है कि वो पूरे पंजाब की ओपीडी और एमरजेंसी बंद करने का सोच रहे हैं। तो इसमें अल्टीमेट नुकसान इन फ्री कैन का नहीं है, अल्टीमेट नुकसान उस गरीब मरीज का है जो सुबह से जो है वो सरकारी अस्पतालों में मुफ्त इलाज के लिए आता है और उसको दस्तयाब नहीं होता। बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने इब्ने अली के, ये दो फरीकों की लड़ाई थी, एक फरीक ने मरीजों को मारा और दूसरा मारने की तैयारी कर रहा है, यानी इन दो फरीकों की लड़ाई में, दो हाथियों की लड़ाई के अंदर पिस रहे हैं पाकिस्तान के गरीब अवाम, पाकिस्तान के वो लोग, पाकिस्तान के वो गरीब लोग जो पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के अंदर सस्ता इलाज करवाने के लिए आते हैं, उनके लवाहिकीन का और उन मरीजों का क्या कहना जरा सुन लीजिए। सैकड़ों में थी और जब हमलावर हुए तो हमें तो ऐसा लगा कि जैसे कश्मीर पे इंडिया हमलावर हुआ है, कोई किसी चीज के भी उन्होंने नहीं देखा कि कौन डॉक्टर है, कौन मर्द है, कौन लेडी डॉक्टर है, कौन नर्स है, कौन मरीज है, सब पे उन्होंने दावा बोल दिया है कि मरीजों के मास्क उतार के साइड पे कर दिए गए, मरीजों के लिए किन ने भी चीखो पुकार की लेकिन किसी की नहीं सुनेगी। हमारी एक लेडी डॉक्टर जो हमला है, अफसोस के उनके सर पे डंडे मारे गए, जुल्म ज्यादती और उसकी इंतहा कर दी गई है, सरकारी अमला को बेदरे उन्होंने नुकसान पहुंचाया, लोग तो अपनी अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे थे। मेरा भाई है उसका भी प्रेशर चालू है, ये क्या गुंडागर्दी है इन्होंने लगाई हुई, कोई इंसानियत है? मेरा भाई जिंदगी बहुत ही कष्टदायक में है। कैसे डेथ होगी? डॉक्टर नहीं थे यहाँ पे? जी डॉक्टर नहीं थे, डॉक्टर भी नहीं था, अमला भी नहीं था। जब मेरी वालदा ने मुझे बोला कि मुझे तकलीफ हो रही है, उस टाइम डॉक्टर भी नहीं थे, अमला भी नहीं था, कुछ भी नहीं था उधर। एकदम छोटियाँ, मैं भी भागा हूँ, मेरे पाँव पे लगी है देखो, वो 6-7 आदमी मेरे सामने मरे हैं, तड़फ रहे थे, उनको भी मार रहे थे, चेहरों पे लेके आ रहे हैं तो उनको भी डंडे छोटियाँ, अस्पताल देखो तबाह कर दिया, शीशे वगैरह हर चीज तोड़ दी उन्होंने। 5 बजे का सुबह घर से निकला, अभी तक पानी का गिलास भी नहीं पिया मैंने, और मुझे इतनी तकलीफ है मैं कह नहीं सकता। मैंने बाईपास कराया हुआ है और जिस तरह मैं इधर लाइनों में लग कर काम नहीं, जब दुआ की बारी आई है तो ये तो वकील आ गया, वकील अंदर आ गया, डॉक्टर दी गड्डियाँ तोड़ दी, डॉक्टर नस गए बेचारे, अभी कहे पास जाइए। पता भी है कि दिल के मरीज हैं, कुछ भी हो सकता है, अब इसमें पेशेंट का क्या मसन गुनाह है। जी सुना आपने कि डॉक्टर्स का और मरीजों का क्या कहना है, किस तरह धावा बोला गया। मजीद हम कोशिश करेंगे कि वकला का पॉइंट ऑफ व्यू भी लिया जा सके, क्योंकि अभी तक जो टीवी चैनल्स हैं वो वकला का पॉइंट ऑफ व्यू देने से गुरेज हैं, क्योंकि बेशतर वकला जो है वो अपना टेलीफोन बंद किए हुए हैं, बिलखसूस जो वकला रहनुमा है उन्होंने अपने टेलीफोन बंद कर रखे हैं, शायद उनके पास कोई जवाब नहीं है आज के इकदाम के हवाले से, इसीलिए शायद उनके फ़ोन बंद है। बहरहाल हम कोशिश करेंगे कि वकला का पॉइंट ऑफ व्यू भी आपके सामने आ सके, यहाँ तो एक ब्रेक का हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, वकला नुमाइंदगान का क्या कहना है ये हम आपको जरूर बताएंगे, लेकिन ताहाल पुलिस ने क्या कार्रवाई की है, क्या मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और पुलिस की जानिब से जो नेगलिजेंस किया गया, जो मिस हैंडल किया गया, उस पर पुलिस हुकाम का क्या कहना है, जानते हैं अपने क्राइम रिपोर्टर खुर्रम मलिक से। जी खुर्रम मलिक। हाँ जी बिल्कुल, पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के आज मैदान जंग जो है पूरा दिन बना रहा है, वकला और डॉक्टर जो है आमने सामने रहे हैं और जिस पर वकला की जानिब से आज वकला गर्दी के वक्त
काफी ज्यादा सामने आए हैं, जहाँ पर पहले वुकला की जानिब से डंडे बरसाए गए, उसके बाद हवाई फायरिंग की गई और आम शहरी पर जो है वो तशद्दुद। पूरा मलिक का मुकदमा दर्ज हुआ या नहीं हुआ, पुलिस का पॉइंट ऑफ व्यू क्या क्या है और ये जो मिसहैंडलिंग हुई है पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी दिल के अस्पताल के अंदर आंसू गैस की शेलिंग की गई, ये कौन सा तरीकाकार है? क्या पुलिस के हायप शर्मिंदा है, कोई शर्मिंदगी महसूस करते हैं अपनी ट्रेनिंग के ऊपर, अपनी सो कॉल्ड विजिलेंस के ऊपर? राशद बिल्कुल आपने बड़ा अहम नुक्ता ये इस पे आज आवाज उठाई है। राय साहब पुलिस की जानिब से आंसू गैस जो है वो शेलिंग की गई थी, उसके बाद वहां पर डंडे बरसाए गए, लेकिन आपको ये बताऊंगे पुलिस की जानिब से जो हाई ऑफिसर्स हैं उनकी जानिब से ये बयान दिया जा रहा था कि इसको काबू पाने के लिए ये जो शेलिंग का इस्तेमाल किया गया। हालांकि जो पेशेंट्स अंदर मौजूद होते हैं, जो मरीज अंदर मौजूद होते हैं, उनके लिए बड़ी दुश्वारी का जो है वो सामना करना पड़ा है गैस की वजह से, जिसकी वजह से काफी ज्यादा लोग जो है बीमार भी हुए हैं और जिनकी तबीयतें ज्यादा खराब भी हुई हैं। पुलिस की जानिब से राय साहब मुकदमा दर्ज हुआ कोई अभी तक कोई मुकदमा जो है वो दर्ज नहीं किया गया, लेकिन 25 के करीब वकील जो है वो गिरफ्तार किए जा चुके हैं, जिनमें बगैर मुकदमा दर्ज किए वकला को गिरफ्तार कर लिया गया है। आज राय साहब अभी शख्सी जमानत पर जो है पुलिस उनको गिरफ्तार कर ले गई है, लेकिन मुकदमा तो लाजमी क्योंकि दर्ज किया जाएगा। इनमें खवातीन वकला भी शामिल है? जी, इनमें खवातीन पांच खवातीन वकला जो है वो शामिल है, जिनमें 20 से ज्यादा जो है मर्द हजरात वकील जो है वो शामिल है जिन्हें गिरफ्तार किया गया है। वैसे क्योंकि आज वकीलों की जानिब से पुलिस की मोबाइल को जो है वो नजर आतिश किया गया था, जिसके ऊपर और हवाई फायरिंग की गई थी, यकीनन दहशत गर्दी की दफा के तहत इन पर मुकदमा तो दर्ज किया जाएगा और कुछ थोड़ी देर बाद जो FIR लॉन्च कर दी जाएगी, ऐसा कहना है पुलिस हाई ऑफिसर से राय। बहुत बहुत शुक्रिया खुर्रम मलिक आपका, आपने हमें अपडेट किया कि पुलिस के पार्ट के ऊपर क्या कार्रवाई की गई। हमारे साथ स्टूडियोज के अंदर राशिद लोधी भी मौजूद हैं और अब्बास चदर भी मौजूद हैं, दोनों वकला रहनुमा हैं। ये क्या कहते हैं, आखिर इनके पास लाइसेंस टू किल कहां से आया, किस तरह इन लोगों के पास ये राइट आ गया? मैं अगर बहुत मोहतात लफ्ज इस्तेमाल करूं, बड़े अदब के साथ भी कहूं, तो बदमाशी से कम कोई लफ्ज मुझे नजर नहीं आता कि मैं वो इस्तेमाल कर सकूं। वकला गर्दी तो शायद कोई बहुत छोटा लफ्ज रह गया है। राशिद लोधी साहब क्या जवाज है आपके पास कि आप एक तकरीर को जवाज बनाकर पहुंच जाते हैं अस्पताल के अंदर? ऐसा तो जंगों के अंदर नहीं होता, ऐसा तो बदतरीन हालात के अंदर नहीं होता। ये आपने बताया है, दिखाया है कि आप वकला क्या कर सकते हैं, या आपकी ट्रेनिंग क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राय साहब, ये लफ्ज़ों का जो चुनाव है ना, ये बहुत एक ट्रेनिंग के बाद हासिल होता है, और हम तो लफ्ज़ों की तकदीस जो है उसको समझते हैं। आपकी जान में से भी अभी जो बदमाशी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, बड़े मोहतात अंदाज में बात कर रहा हूं, माजरत के साथ। मैं समझता हूँ आप जैसे सीनियर सहाफ़ी से मैं ये तवक्को नहीं करता कि आप इस किस्म का लफ्ज़ इस्तेमाल करें। कहते हैं कि लफ्ज़ों की ऊंच नीच में होता है यूं फर्क, जैसे किसी ने जाम में जहर मिला दिया। हुजूर आप तो यहां पर लोगों की जानें चली गई हैं, पांच अफराद जो है वो अल्लाह को प्यारे हो गए, हौसला कीजिए आप लफ्जों के चुनाव की बात करते हैं। राय साहब हौसला कीजिए सुनने की, लाशें उठाने के बाद भी हौसला करो, सुनने की हौसला पैदा कीजिए। आप मेरा मौकफ जानना चाहते हैं तो मुझे बात तो करने दीजिए। प्लीज प्लीज प्लीज, गुजारिश ये है कि ये वाक्या जो जिसमें वकला को डॉक्टर्स की जानिब से, पैरा मेडिकल स्टाफ की जानिब से तशद्दुद का, जिस बहीमाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जिस तरह से उनको टॉर्चर किया गया, और उसके बाद FIR का अंदराज हमारे वकला के एहतजाज के नतीजे में हुआ, उसमें दहशतगर्दगी दफात का जो एडिशन है वो भी हमारे एहतजाज के ऊपर हुआ। हम तो बड़े पुरअमन वकला जो है लोग हैं, हमारी तारीख है पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत की बहाली के लिए। आज अगर इस मुल्क के अंदर जमहूरियत है, इस मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ है, अदालतें आज़ाद तरीके से काम कर रही हैं, तो उसमें वकला की, आप सहाफ़ियों की, सिविल सोसाइटी की बहुत बड़ी जिद्दोजहद है। हमने हमेशा आर्गूमेंट से बात की है, दलील से बात की वो है। तो नजर आया जी आज। आप देखिए फिर आप अगर इस तरह से करेंगे तो राशिद लोधी साहब, अगर आप ये आपके आपके ऊपर जब हमला हुआ पीएसी के अंदर, तो हमने आपका साथ दिया, हमने कहा कि वकला के साथ ज्यादती हुई, मेरी अर्थ तो सुन लीजिए, दिल बहुत दुखी है मेरी उस तो सुन लीजिए। मैं किसी भी कम्युनिटी को टारगेट नहीं करना चाहता। डॉक्टर्स जो हैं वो माशरे का एक
मोतबर तबका है, हमारे बहन भाई हैं, हम में से हैं, कोई हम में से अलहदा तो नहीं है, लेकिन वाईडीए की जो तारीख है, जिस तरह से आप अगर इनकी तारीख को गूगल करके देखें कि किस तरह से वाकयात के अंदर इनकी जानब से तशद्दुद किया जाता रहा, ये एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बनती गई। हालांकि डॉक्टर से हम एक्सपेक्ट नहीं करते कि पढ़े लिखे लोग हैं, इस स्टैचर के लोग हैं, जिस तरह से मरीजों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया अस्पताल के अंदर से अंदर जो वाकयात हुए, मुझे याद पड़ता है अगर मैं गलत ना हूं तो पहले विक्टिम आप खुद थे, आपके साथ जो तशद्दुद किया गया था और उस वक्त भी ये कहा गया था कि इस वाईडीए के कोई इनका कोई डिसिप्लिन बनाया जाए, ये गवर्नमेंट सर्वेंट हैं, ये सरकारी मुलाजम हैं, सरकार के लोगों के गरीब लोगों के टैक्स से पलते हैं। मेरी गुजारिश इसमें कोई दो राय नहीं कि वाईडीए जो कर रही थी जो कर रही है वो गैर मुनासिब है, लेकिन आज का इश्यू तो ये है कि तकरीबन 5 जाने चली गई हैं, वजीर इत्तला जब आप लोगों का क्लेम कर रहे हैं तो लेना आप लोगों ने मास्क उतारे हैं मरीजों के, ये गलत है, ये कोई गलत है। हुआ क्या, आपके पास कोई फुटेज है तो ये दिखा दीजिए अपने प्रोग्राम के अंदर, जहां कोई वकील ये आप सोच सकते हैं कोई जी शौर ऐसा कर सकता है, खुदा का खौफ की दिल नहीं मानता, लेकिन ये इल्जाम आ रहा है। और वजीर इत्तला ने तो ये कहा है कि आपके रहनुमाओं को चुन चुन कर निशाने इबरत बनाएंगे, ये फयाजुल हसन चौहान कह रही है कि चुन चुन कर आप लोग निशाने इबरत बनाएंगे। मेरी अर्ज सुन लीजिए, हम तशद्दुद को वायलेंस को किसी तरह से सपोर्ट नहीं कर सकते, वो किसी की जानब से हो, वो डॉक्टर की जानब से हो, वकील की जानब से हो, सहाफी की जानब से हो, आम सिविल सोसाइटी के किसी सेगमेंट या नुमाइंदा की जानब से हो, लेकिन खुदारा जब इतने दिन एफआईआर 2 हफ्ते से ज्यादा एफआईआर दर्ज हुए होगी, उस एफआईआर के ऊपर एक गिरफ्तारी किसी जो हमारे मुलजमान वकला ने जो एफआईआर के अंदर जिनका अंदराज कराया था, जब उनको गिरफ्तार नहीं किया गया, गिरफ्तारी होती कई दफा ऐसे वाकयात हो जाते हैं, हमने कभी भी तसादम की तरफ नहीं गए, हमने कभी तशद्दुद की बात नहीं की है, हमने तो रूल ऑफ लॉ की बात की है, दोस्त का कहना यह है कि आपने कभी वायलेंस की बात नहीं की, आप लोगों ने कभी कानून को हाथ में नहीं लिया, लेकिन ये टेलीविजन स्क्रीन झूठ नहीं बोल रही, टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं कि किस तरह वायलेंस किया गया। कोई जस्टिफिकेशन है आपके पास कि आप लाहौर बार से चलते हैं तशद्दुद करने के लिए, आप आते हैं नारेबाजी करते हैं गेट तोड़ते हैं अंदर दाखिल होते हैं पथराव करते हैं, ये सब कुछ क्या है, कौन सा कानून, कौन सी कानून की किताब कहती है कि अगर आपकी एफआईआर दर्ज नहीं की गई, अगर आपकी एफआईआर आपके मुतालबे के बाद आपके एहतजाज के बाद दर्ज की गई है और कोई गिरफ्तारी नहीं की गई तो आप अस्पतालों पर हमला करेंगे। जी राय साहब, जरा एक एस्पेक्ट आपने बयान किया है, एक एस्पेक्ट जो है वो हमारे ऑनरेबल ब्रदर रिपोर्टर ने बयान किया है, एक एस्पेक्ट मैं जनाब के सामने रखता हूँ, ज़रा उस नज़र से देखें तो आपको सारी बात समझ आ जाएगी। 23/11/2019 को 3 या 4 लॉयर्स मीन यूनिफॉर्म में जो लोग गए वहाँ पे, उनको पकड़कर कम अज़ कम भी 200 से 250 लोगों ने इस कदर तशद्दुद का निशाना बनाया कि आप अगर वो फुटेज आप उस वक्त देखें ना, वो फुटेज आप हमने प्रोग्राम किया, आपको समझ आएगी कि क्या लॉयर्स जो हैं, हम पाकिस्तान के सिटीजन नहीं हैं, हमने ऐसी क्या गलती कर दी है कि अगर इंटेलेक्ट है सर, आप इंटेलेक्ट हैं इस सोसाइटी का, मैं सिर्फ मेरी तरफ गुजारिश सुने, हमने ऐसा कौन सा जुर्म कर दिया है कि अगर 2-3 वकील एक जगह हॉस्पिटल गए हैं तो 250 आदमी उनको मार रहा है, उसके बाद क्या हुआ है कि हमने FIR भी करवाई एजिटेशन करने के बाद, FIR के बाद हमारा क्लेम ये था कि जिन्होंने मारा है आप उनको गिरफ्तार कर लें, नहीं कर रहे आप, चलें जी नहीं कर रहे, ठीक है अगला एक बात है जो वो चूंकि वो YDA है और YDA इस वक्त पाकिस्तान की ऐसी एक तंजीम है जो सीनियर डॉक्टरों को भी मारती है, जो मरीजों को भी मारती है, मरीजों के अलावा हकीम को भी मारती है, वो वकीलों को भी मारती है, वो हर किसी को मारती है। अब आप आ जाएं इस बात के ऊपर कि चलें जी इसको हम छोड़ देते हैं कि YDA भी बड़ी जनाब इनोसेंट एक तंजीम है और ये यंग लॉयर्स जो है ना बहुत अच्छे तरीके से ये काम कर रहे हैं। सर गुजारे ये क्या एक आदमी का ये हक नहीं है कि अगर उसको मारा गया तो उसके कल्प्रेट को पुलिस पकड़ती? पुलिस ने यहाँ पे क्या किया कि पुलिस ने 23/11 से लेके आज के दिन तक आप देख लें कि किसी डॉक्टर को जाकर पकड़ा है, किसी ने इंटरव्यू तक नहीं हो गया था? नहीं देखे तस्फिया का, बस सुने हमने अपनी आवाज़ जो थी वो बुलंद की और जो हायर अथॉरिटीज थी उन तक पहुँचाया और सब दुनिया ने देखा कि हमें कैसे मारा है। उसके बाद ये जो ऑनरेबल माशाल्लाह डॉक्टर जो यंग डॉक्टर्स हैं, आपने इनकी वीडियोस देखी हैं जो ये फेसबुक पर लोड कर रहे हैं?
ये क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं एक को मारा वो नीचे गिरा, जब नीचे गिरा तो फिर उठा तो फिर उसको मारा। मैंने कहा सब बता, उसने कहा जी मुझे तो पता नहीं किस किस से मारा है जी। सर देखिए यही कहते हैं कि उठा के बिठा के लिटा के गिरा के हर तरीके के साथ धोया है मारने की। अच्छा आज की बात सर सुनने था, देखिए ये जो वीडियो थी ये वायरल हुई है दो से तीन दिन में ये वीडियो वायरल होती तमाम लॉयर्स हर एक आदमी के पास गई है। अब यहां पे क्या अथॉरिटीज का ये काम नहीं बनता था कि उस डॉक्टर को फौरी तौर के ऊपर अरेस्ट करती, और वो जो डॉक्टर है जिसने ये बात कही कि लटाया लटा के मारा फलां करके मारा, उसको कम अज कम पूछे कि, या आपने उसको पूछ रहे नहीं है। अब वकील क्या करे, हमने FIR दर्ज करवा दी, हम अपने कोर्ट्स की हमने हड़ताल तस्वीर इस हवाले से भी हमने एग्री कर गए कि जब इन्होंने ये कहा जी कि वो जी हमने टीवी पे आए प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इन्होंने कहा जी कि हम माफी मांगते हैं अपने हद तक जो है जो हमने किया वो गलत किया फलां किया, और हमने ये भी यहां तक भी नहीं हमने कहा कि लाए जी उनको बंदों को बुला के जिनको मारा उनको उनसे माफी मंगवा दे। उसके बाद भी आप ये कर रहे हैं कि रात को आप एक ऐसी वीडियो अपलोड कर रहे हैं जिसके ऊपर यह इश्तियाल अंगेजी करवा रहे हैं। मैं आपका जिस जगह पे आपको लेकर जा रहा हूं सर उस पे आप एंड पे आए हैं, देखें यहां पे भी कोई इंटरफेरेंस नहीं की किसी इदारे की तरफ से। अब आ जाए आज के दिन के वाकया, आज के दिन में देखे एजिटेशन हमारा राइट है, हम आपका भी ये YDA का अगर हक है कि वो तीन महीने वो GPO चौक को बंद रखते हैं, तो ये एक किसी भी एक आम शहरी का ये हक है कि वो एक अपने खिलाफ होने वाला जुल्म पे एहतजाज करे। हम पुरअमन एहतजाज था, पुरअमन आप कई एहतजाज था। मैं अभी आपको अर्ज करता हूँ ना, देखें आपको कई ऐसी फुटेजेज मिलेंगी कि एम्बुलेंसेज आई हैं, लॉयर्स ने खुद उनको रास्ता दिया है और वो एम्बुलेंसेज दरवाजा खुलने के बावजूद अंदर गई हैं। अगर ये भी मैं वीडियो आपको भेजूंगा, अगर ना हो तो आप मुझे कहिएगा। अब ऐसे हालात के अंदर वहां से आप अंदर से जबकि लॉयर्स आप बाहर अपना एजिटेशन कर रहे हैं बैठे हैं, और हम यही चाह रहे थे कि ये जो हायर इनकी अथॉरिटी है उस तक ये बात जाए, इतनी देर में अंदर से आपने ईंटें और रोडे और आप उस तरफ बाहर लातदाद लोग बैठे हुए हैं, अब उससे कितने लोग जख्मी हुए हैं ये मैं भी। उन्होंने जो किया वो अपनी जगह के ऊपर है, जहां हम डॉक्टर्स की पहले सपोर्ट करते रहे कि डॉक्टर्स ने जो किया वो कोई कानूनी था, लेकिन आप लोग तो वो लोग हैं जो कानून की लाज रखना जानते हैं। ये आप लोगों के ऊपर कानून की बहुत बड़ी और भारी जिम्मेदारी आयद होती है। ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है, देखें यहाँ पे आज के प्रोग्राम में आज जो हुआ है, आप मुझे बताएं यहाँ पे कितने डॉक्टर जख्मी हुए हैं, कितनों के सर फटे हैं, कितनों की टांगे टूटी हैं, पांच लोगों के जान बहक होने की वो जान बहक होने की जो बातें वो कर रहे हैं ना, वो हमें अंडर थ्रेट करने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि ये याद रखें बात, हम तो वर्दी के सामने कभी थ्रेट नहीं हुए। देखिए गुजारिश सुने, एक डॉक्टर को एक खराश नहीं आई, आप एक पुलिस वाले को एक खराश नहीं आई, हमारे कम अज कम भी 50 से ज्यादा वकला जो है शदीद तरीन जख्मी हुए हैं। डॉक्टर तो खैर ये कहते हैं कि भाग गए थे उस मौके के ऊपर जी, फिर बताएं ना फिर कैसे हुआ है, फिर हमें किसने जख्मी कर दिया, हमने अपने वो खुद मार लिया, हमारे 50 से लगभग लॉयर शदीद जख्मी हुए, हमारी जो यहाँ पर बात ये नहीं है, बात ये है कि आप लोग कानून को जानने वाले हैं, आप लोगों को कस्टोडियन ऑफ लॉ कहा जाता है, आपकी जानिब से इस किस्म का रिएक्शन इंतहाई गैर मुनासिब है। फयाजुल हसन चौहान जो कि वजीर इत्तलात हैं वो आपके दरमियान तस्फिया करवाने के लिए आते हैं, आप बालों से पकड़कर नोचते हैं एक वजीर को, आप सड़कों के ऊपर घसीटते हैं उन्हें। वजीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान का क्या कहना था जरा वो सुन लीजिए, फिर वकील साहिबान के ऊपर आते हैं, इनका नुकता नजर मजीद सुनेंगे। फयाजुल हसन चौहान ने क्या कहा सुनिए। सारे दोस्तों को पता है कि मैंने अपनी जान हथेली पे रख के ये सारा मामला निपटाया है। पिछले 3 घंटे से ये बदमाशी उनकी जारी थी, मैं अकेला आया हूँ, इन्होंने मुझे मारा पीटा, मुझे अगवा करने की कोशिश की वकीलों ने, मैंने अपनी जान हथेली पे रख के DIG ये सरदार उस्मान बुजदार साहब का वजीर अकेला आके उसने अगर अपनी जान हथेली पे रख दिया है और 20 मिनट के अंदर सिंगल गोली चलाए बगैर सिंगल शल किए बगैर हमने उन्हें डिस्पर्स किया। अगली बात सुन रहे सुन रहे अगली सुन लो यार सर, वकला ने फायरिंग की है, उन्होंने फायरिंग भी की है, मैं वहाँ पे आई विटनेस हूँ, मेरे ऊपर भी उन्होंने फायर किया जब मैं वहाँ से निकला हूँ इनसे जान बचा के। इनके खिलाफ CM वज़ीर-ए-आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब ने फौरी तौर पे इंक्वायरी कमेटी बनाई है,
राजा बशारत साहब वजीर कानून की क्यादत में इनके खिलाफ तादीबी कार्रवाई होगी, इनके खिलाफ FIR कटेगी, इन्हें गिरफ्तार करके निशाने इबरत बनाएंगे और किसी ग्रोह को इजाजत नहीं देंगे कि वो बनाना रियासत इस पाकिस्तान के माशरे को बनाने की कोशिश। राशिद लोधी साहब निशाने इबरत बनाएंगे आपको वजीरे इत्तलात, ये उन्होंने ऑन स्क्रीन कहा है, तमाम टेलीविजन स्क्रीन्स के इस वक्त यही बयान चला रही हैं कि आपको आपके वकला रहनुमाओं को निशाने इबरत बनाएंगे। फयाजुल हसन चौहान, आर यू रेडी फॉर दैट? देखिए राय साहब, पहले तो आप जो बार बार पांच लोगों के जहाँ बहाक होने की बात कर रहे हैं, मुझे वो पांच लोगों के जरा नाम बता दीजिए। जी ये फयाजुल हसन चौहान का क्लेम है, हमारे रिपोर्टर एक का इस तरह की गैर जुम्मेदाराना बातें हमें नेशनल मीडिया के ऊपर बैठकर लोग सुन रहे हैं। PIC के अंदर रोज लोगों की मवात होती है। आप क्या समझते हैं कि हमारे वकला की उन मरीजों के साथ हमदर्दी नहीं है या उन मरीजों के साथ? वो मरीज कहां से आए हैं? वो हमारे ही हिस्सा हैं। वो कई वकला की उनमें माएँ होंगी, कई रिश्तेदार होंगे। ये जो डॉक्टर इरफान की स्पीच है, जो हेट स्पीच है, ये जो वहां के YDA के एक रहनुमा है, खुदा का खौफ करें, आप एक पढ़ी लिखी कम्युनिटी जब आप इस तरह से प्रवोक करते हैं, और मॉब की एक साइकी होती है, आप भी समझते, आप कहते हैं कि जी उनके बाल खींचे गए, ये हुआ वो हुआ। वजीर, अब हुकूमत दो हफ्ते सोई रही, उस वक्त वजीर आला ने कोई नोटिस नहीं लिया, उस वक्त कोई मीटिंग कॉल नहीं हुई, उस वक्त कोई हंगामी इजलास नहीं हुआ। पता था कि वकला के दरमियान और डॉक्टर के दरमियान दोनों एक तबके हैं, दोनों की ऑर्गेनाइजेशन है, दोनों की जमातें मौजूद हैं, दोनों की तंजीमें मौजूद हैं, उनके दरमियान तस्विया कराने के लिए क्या इकदाम है? आज ये तस्विया कराने के लिए मॉब के अंदर चले गए थे वजीर मौसूफ जो है, कुछ लोगों को शौक होता है हीरो बनने। देखिए इस तरह नहीं करना चाहिए, आप जुम्मेदार वुजरा हैं, आप हुकूमत का हिस्सा हैं, हुकूमत का काम होता है तहम्मुल का, बुर्दबारी का मुजाहरा करें। आपके वजीर आला साहब जो हैं, जो हमारे भी वजीर आला हैं, उनको चाहिए था कि दोनों तबकात को, YDA को और लाहौर बार एसोसिएशन को इकट्ठे बैठाते, दोनों के दरमियान सुलह सफाई कराते, एक बड़े भाई का किरदार अदा करते। आप निगरानी आला हैं, आप वजीर आला हैं, आपकी जिम्मेदारी बनती है, आपके वजरा जो हैं, जो लॉ मिनिस्टर हैं, उनकी जिम्मेदारी बनती थी, जो पुलिस के हाई अप्स थे उनकी जिम्मेदारी बनती थी, और ये वाकया यहां तक ना होता। आज पुरअमन वकला जब एहतजाज करने के लिए वहां पहुंचे हैं, वहां से पथराव किया गया है। आप वकला गर्दी की टर्म तो इस्तेमाल करते हैं, आप वकला की जो जुद्दोजहद है इस मुल्क के अंदर, आज जो बड़े बड़े जमहूरियत के चैंपियन बने पड़ते हैं, वो आज इन्हीं वकला की जुद्दोजहद के नतीजे में आज वजीर आजम और वजीर आला बहुत बड़े नशस्तों पर बैठे हैं। मेरा गुजारिश है, मेरी गुजारिश है, आप डॉक्टरों की जानिब से जो तशद्दुद की जो वीडियो है, जो आप कह रहे हैं प्रोग्राम कर चुके हैं, वहां तो डॉक्टर गर्दी का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करते हैं। खुदा का खौफ कीजिए, राशिद लोधी साहब, वकला की जदोजहद, वकला का किरदार किसी से ढका छुपा नहीं। हम ये समझते हैं कि आप लोग इंटेलेक्ट हैं सोसाइटी का, लेकिन जब इंटेलेक्ट कानून को अपने हाथ के अंदर लेगा, जब वायलेंस वो करेगा, जब कानून को अपने काले कोट की ओढ़ के अंदर अपने पैरों तले रूंधेगा, तो फिर ना आप राय साहब है, गुजारिश सुनिए, क्या डॉक्टर है, क्या डॉक्टर जो है वो इंटेलेक्ट नहीं है सोसाइटी का? टेलीफोन लाइन के ऊपर डॉक्टर सलमान हसीब मौजूद है। डॉक्टर सलमान हसीब का पॉइंट ऑफ व्यू लेते हैं, और डेफिनेटली राशिद लोधी साहब आपका पॉइंट ऑफ व्यू भी हम मुकम्मल लेंगे, लेकिन जो शख्स टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद होता है, पहला राइट उसका हुआ करता है। जी डॉक्टर सलमान हसीब, आज क्या हुआ पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में? देखिए जी, आज सैकड़ों हजारों वकला ने इमरजेंसी का खंभा किया। 12 बजे के करीब की कचहरी से उन्होंने फैसला किया कि अस्पताल में आज हमला करने, उन्होंने इमरजेंसी में एंटर होकर शीशे को कीमती अद्वियात अपग्रेडर तोड़ दिए, डॉक्टर नर्स पैरामेडिक्स के उन्होंने सर खड़े हैं वहां पे, और कीमती अपग्रेडर जो था अस्पताल का, कीमती मशीनें थी वो कार्डियोग्राफी की, एंजियोग्राफी। डॉक्टर सलमान, अब थोड़ा सा कैटेगोरिकल हो जाएं क्योंकि प्रोग्राम का वक्त हमारे पास काफी ज्यादा कम है। कुछ अमवात इस हंगामे की वजह से हुई है, कोई फिगर ऑफिशियल आप सामने लाएंगे? देखिए जी, वहाँ पे एंजियोग्राफी चल रही थी, दिल के ऑपरेशन चल रहे थे, सारा कुछ चल रहा था। अगर जिन्होंने हमला किया है तो एक भाई मेरे दाज के वार्ड में, जहाँ पे मरीज जिंदगी व मौत की कश्मकश में थे, तो उसमें हमले में जब डॉक्टर पैरामेडिक नर्सिस जख्मी हो गए हैं, तो वो वहाँ से अपनी जान बचाने के लिए निकल गए हैं, तो बाकी जो मरीज थे उन
हॉस्पिटल में अमवात हो गई है, एक मरीज अभी अमवात हुई है, अमवात हुई है, तकरीबन 10 के करीब सुनने में आ रहा है कि अमवात हो चुकी है। और इसकी तमाम तर जो है गवर्नमेंट की तरफ से, रियासत की तरफ से कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। वजीर आला मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गए हैं। अस्पतालों की सिक्योरिटी का जो कानून बनाया जा रहा था वो वजीर कानून साहब ने, राजा बिशारत ने उसको बंद करा दिया था। हम मुतालबा करते हैं कि फिलफौर वजीर आला पंजाब, वजीर सेहत और वजीर कानून को मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए और फिलफौर अस्पतालों की सिक्योरिटी का निजाम रेंजर्स को दिया जाए। क्योंकि इस वक्त डॉक्टर सलमान, आज आप लोगों ने डॉक्टर यास्मीन राशिद को भी यरगमाल बनाया, कुछ ऐसी इतलात जो है वो टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर चल रही है, किसी डॉक्टर को, किसी खातून को इस तरह यरगमाल बनाना कोई जस्टिफाइड काम है? नहीं, बिल्कुल नहीं बनाया, ऐसी बात नहीं है। क्या हुआ उनके साथ? जो सूरत हाल है वो कोई बहुत खूबसूरत नजर नहीं आती जब डॉक्टर यास्मीन राशिद बाहर आ रही है। कोई ऐसी कोई खबर नहीं है, ये अफवाह है। अच्छा जी, ये बताइए कि अगर आपके ये मुतालबात नहीं माने जाते, इन वुजरा को नहीं हटाया जाता, तो आपका अगला लाहे अमल क्या है? इस हवाले से कोई प्लान किया आपने? देखिए, हमारी मीटिंग चल रही है, मीटिंग में फैसला करके हम प्रेस कॉन्फ्रेंस में अभी 10 मिनट बाद ऐलान कर देंगे। लेकिन डॉक्टर सलमान, आपकी जानिब से जो रवैया इख्तियार किया गया है जख्मी वुकला के हवाले से, वो बड़ा गैर मुनासिब है। ये इत्तला भी आई है कि जिन जख्मी वुकला को मुख्तलिफ अस्पतालों के अंदर लेकर गए हैं, वो डॉक्टर्स ने उनका ट्रीटमेंट करने से इनकार कर दिया और कहा है कि इन्हें यहां से ले जाएं, हम इनका ट्रीटमेंट नहीं करेंगे। देखिए, जो आज सैकड़ों लेडी डॉक्टर्स के कपड़े फाड़े हैं, सर फाड़े हैं, इन्होंने सैकड़ों नर्सिस को धक्के दिए हैं, 10 के करीब लोग इनके हमले के बाइस अपनी जान की बाजी हार गए हैं, करोड़ों की इन्होंने अमलात को नुकसान पहुंचाया है, 150 के करीब गाड़ियों के शीशे और छतें तोड़ दी गई हैं। तो ये ऐसी गुंडागर्दी पाकिस्तान की तारीख में नहीं देखी, ऐसी बदमाशी पाकिस्तान की तारीख में नहीं देखी, ऐसी रियासत जिनके आगे ढेर हो चुकी है, वजीर सेहत इनके आगे ढेर हो चुकी है, वजीर आला पंजाब इनके सामने बोलने से कतरा रहे हैं। तो ऐसे गुंडों को, इनको अगर इन अस्पतालों में इलाज कराने का शौक है तो ये वहां पे हमले क्यों कर रहे हैं? ऐसी कोई खबर नहीं। डॉक्टर साहब, आपने हलफ उठाया है मरीजों का इलाज करने का, बिला तफरीक, बिला तमीज मजहब और प्रोफेशन आप लोग इलाज करते हैं। अगर आपकी जानिब से ऑन स्क्रीन ये कहा जा रहा है कि ऐसे लोगों अपने खुद अस्पताल बनाने, अपना इलाज खुद करवाएं, तो ये रवैया गैर मुनासिब नहीं है? नहीं जी, ऐसा ना तो कोई हलफ होता है कि अपना सर खुड़वा के, इज्जत जान माल आबरू गवा के। ये हलफ हमारा ये है कि अगर हमें सिक्योरिटी नहीं दी जाती, हमारे ऊपर हमले होते हैं, तो फिर उस सूरत हाल में जिम्मेदार स्टेट है। ऐसा कोई हलफ नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर सलमान नसीब, आपका आपने अपना नुक्ता नजर हमारे सामने रख दिया है। वजीर आला पंजाब की जेर सदारत लॉ एंड ऑर्डर की कमेटी का इजलास इस वक्त जारी है, उस इजलास के अंदर क्या फैसले किए जा रहे हैं ये जान लेते हैं अपने रिपोर्टर अली इकबाल से। जी अली इकबाल। जी बिल्कुल राय साहब, वजीर आला पंजाब की जेर सदारत जो है कबीना कमेटी पर लॉ एंड ऑर्डर का इजलास जो है वो शुरू हुआ है अब से कुछ देर पहले, और इस इजलास में जो है आज जो भी सूरत हाल रही वुकला के दरमियान और डॉक्टर्स के दरमियान, उस पे जो है मुकम्मल तौर पर वजीर आला पंजाब को उस भाई वजीर कानून जो है वो ब्रीफिंग दे रहे हैं। लेकिन राय साहब, यहाँ पे सबसे एक जरूरी बात जो है वो यहाँ पे आज जो कैबिनेट कमेटी की जानिब से भी मुख्तलिफ लोगों ने की है, उनका ये कहना था कि आज वुकला ने जो साइलिन को, जिन साइलिन को ये तरीके ले लेकर उनके नाकों की लकीरें निकलवा देते हैं, उनको ये सबक दिया है कि 2 हफ्ते से ज्यादा अगर आपका इशू हो जाए तो असला बरदार हो के, मसल्ला हो के आप वहां पे जाएं और अपना बदला खुद लें, अपना इंतकाम खुद लें, कानून हाथ में लें। अली इकबाल, क्या आज के एजेंडे के अंदर ये भी शामिल है कि जब वुकला की FIR दर्ज करवा ली गई तो फिर मुल्जमान को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया? क्या आज के एजेंडे के अंदर ये बात भी जेरे गौर आएगी कि 5 से 6 किलोमीटर का फासला वुकला जब तय कर रहे थे और जाकर PIC के अंदर हमला करने की तैयारी कर रहे थे, उनको रास्ते में क्यों नहीं रोका गया? और एंटी राइट फोर्स जिसकी तरबियत के ऊपर अरबों रुपए खर्च कर दिए गए, वो एक अस्पताल के अंदर आंसू गैस की शेल चलाती है, क्या इससे ज्यादा मिसमैनेजमेंट कोई और हो सकती है? क्या इसकी जिम्मेदारी कोई वजीर, कोई मशीर उठाने के लिए तैयार है? राय साहब, आज के इस वाकई में जो है कमेटी का जो इजलास चल रहा है वजीर आला पंजाब की जेर सदारत, इसमें इस बात पे मुकम्मल तौर पे इत्तफाक किया गया कि आज के इस वाकई के जो मेन असल जो जिम्मेदारी है कहा जाए जो इंतजामिया है इसके पे आयद होती है, वो इस वजह से क्योंकि जब नई रजीम हुई, नए तबादले हुए और तमाम मामला सारे चेंज हुए, कमिश्नर लाहौर चेंज हुए, DIG लाहौर चेंज हुए, CCP लाहौर चेंज हुए, इससे पहले वुकला के दरमियान और
जो डॉक्टर्स के दरमियान जो पुरानी रजीम थी वो इनके मामला तय करवा रही थी और इनके मामला काफी हद तक तय हो चुके हुए थे और रात ये जो है इनका आपस में सुलह हो गई थी। लेकिन सुबह जब इनका एक इजलास हुआ है उसमें ये कहा गया है क्योंकि इनके इंतहाबात हो रहे थे, इस इंतहाबात में एक ग्रुप ने ये कहा कि दूसरे ग्रुप ने मामला जो है रफा दफा कर लिए कुछ ले दे के और हमें ये बर्दाश्त किसी सूरत नहीं, हम जाएंगे वहाँ पे जो तकरीरें की गई। और सबसे बड़ी जो बात है स्पेशल ब्रांच के हवाले से की जा रही है कि वहाँ पे तकरीरें की गई, हम वहाँ पे जाएंगे और अस्पताल के शीशे तोड़ेंगे, वहाँ पे जलाओ घराव करेंगे और सारा कानून अपने हाथ में लेके, ये तो वहाँ पे तकरीरें की हैं वकला ने और रिकॉर्ड मौजूद है। स्पेशल ब्रांच को चाहिए था कि उसको रिपोर्ट करते हैं, उसको आला अहकाम तक पहुंचाते कि ये मामला होने जा, अब क्या फैसले होने जा रहे हैं। इकबाल आप क्या समझ रहे हैं, कोई आपकी वजीरों के साथ डेफिनेटली बात हुई होगी, वजीर आला का क्या माइंड सेट है, वसीम अकरम प्लस जो है वो क्या सोच रहे हैं, क्या वकीलों के खिलाफ एक्शन होगा या डॉक्टर्स के खिलाफ कार्रवाई होगी या अपनी नाअहली जो है उसको छुपाने के लिए पुलिस वालों के खिलाफ कोई एक्शन करेंगे। अभी इनकी जो सूरत हाल है वो यही है कि वसीम अकरम प्लस जो है वो इस वक्त इंतहाई गुस्से में है, उनका कहना है कि दिल के अस्पताल में ये तमाम तर सूरत हाल इंतहाई अफसोसनाक है और इमरान खान ने भी काफी जो है गुस्से का इजहार किया और अब जो है सिर्फ यही मंजूरी दी जा रही है, तो ज्यादातर राय है। बहुत बहुत शुक्रिया अली इकबाल, आपका पिक्चर ताहाल क्लियर नहीं है, इजलास जारी है, इजलास के अंदर क्या फैसले होते हैं ये मेरा ख्याल है चंद घंटों के बाद इल्म हो जाएगा। अब्बास सदर साहब आपको निशाने इबरत बनाना है, फयाजुल हसन चौहान ने वो बबांगे दोहल ये कह चुके हैं, आपके वकला गिरफ्तार कर लिए गए हैं, अगला लाहे अमल आपका क्या है, हड़ताल की कॉल कब दे रहे हैं आप लोग, क्योंकि आपके पास अल्टीमेट टूल तो यही हुआ करता है कि जी हड़ताल कर दी गई, तमाम अदालतें बंद कर दी गई, ताले लगा दिए गए, साइलिन को इंसाफ की फराहमी के अंदर रुकावट पैदा कर दी गई। देखिए निशाने इबरत तो उन्होंने बना दिया, 50 से ज्यादा वकील जख्मी हुए, फीमेल लॉयर्स को गिरफ्तार किया गया, इसके अलावा एक हमारे जो भाई हैं वो तकरीबन आप समझिए कि अल्लाह ताला की तरफ से उनको ज़िंदगी अगर मिलेगी तो ठीक है, अदरवाइज वो वहाँ पे हालात उसके ज़िंदा रहने वाले नहीं हैं। रहा मसला नेक्स्ट समय अगर निशाने इबरत बनाना है तो राय साहब मैं ये बात यहाँ कहना चाहता हूँ बिल्कुल वसूख के साथ और पूरी बार की तरफ से कहना चाहता हूँ, हम पुरअमन हैं, हमने पुरअमन एहतजाज पहले भी किए हैं और जब मुशर्रफ के खिलाफ हुकूमत, जब मुशर्रफ की हुकूमत के खिलाफ हम निकले थे हमने उस वक्त भी जाने दी हैं, हमें ज़िंदा जलाया गया है कराची में, हमें ज़िंदा जलाया गया, हमारे ऊपर तेजाब फेंके गए। आज अगर लॉयर्स कम्युनिटी जो है वो अगर इस एक जगह के पर खड़ी है तो इनको जानबूझकर कॉर्नर किया जाता है। और ये मुझे बताएं कि ये सारी जो वकला आपको किसी वकील के हाथ में कोई डंडा नज़र आ रहा है, कोई ईंट नज़र आ रही है, कोई आपको उनके हाथ में क्या ऐसी चीज़ नज़र आ रही है जिससे वो मारना चाह रहे हैं या गन्ने उन लेके आए हुए थे, अब वो खाली हाथ एक जगह पहुँचे हैं तो उसके बाद आप अंदर से उनके ऊपर 3-3 किलो ईंटें बरसा रहे हैं, तो निशानी इबरत तो हमें उन्होंने बना दिया, ऊपर से अब हमें ही निशानी इबरत बनाने के लिए फिर दोबारा से आपने गिरफ्तार भी कर लिया है, अब आपने FIR देनी है वो भी दे लें, आप अदालतें बंद कराना चाहते हैं वो भी बंद करवा दें, वकील जो आपको मिले जहां मिले उसको पकड़ लें फिर। लेकिन ये याद रखें ये वही वकील हैं जिन्होंने उस वक्त अलम बुलंद किया था और उस वक्त आवाज़ बुलंद की थी कि जब यहाँ पे सड़क पे कोई सियासी कारकुन आने को तैयार नहीं था, ये वो वकील हैं जो मजलूमों को इंसाफ दिलाते हैं, ये वो वकील हैं जो एक आदमी गरीब आदमी घर से आता है ना तो उसके शायद आपको आपको इस बात से इनकार नहीं, इस बात से हर किस इनकार नहीं है कि वकला का किरदार इस समाशे के अंदर बहुत ज्यादा अहम रहा है, लेकिन जिस डगर के ऊपर आप लोग चल पड़े हैं उसको जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। राशिद लोधी साहब जो हालात हैं जिस तरह वायलेंस का इल्जाम आपके ऊपर आ रहा है, मैं एक लम्हे के लिए मान लेता हूं कि अंदर से ईंटें बरसाई गई, लेकिन आप लोग किस चक्कर में अस्पताल के अंदर दाखिल हो गए, अस्पताल के बाहर तो हॉर्न बजाना मना होता है, आप लोग नारेबाजी कर रहे थे और फिर आप अंदर भी दाखिल हो गए, इल्जाम तो यह है कि आप लोगों ने बाहर से हवाई फायरिंग की। मैं कहता हूं कि चलिए इसका कोई सबूत मौजूद नहीं है कि आपने हवाई फायरिंग की, लेकिन आप अस्पताल के अंदर क्यों कर घुस गए भाई, कौन सा कानून आपको इस बात की इजाजत देता है? एक बात तो ये जो हमारे डॉक्टर्स हजरात हमारे लिए काबिले एहतराम है, हमने कोई जंग थोड़ी लड़नी है, हम इसी मुल्क के शहरी हैं, सारे इसी मुल्क का हिस्सा हैं, हम बहन भाइयों की तरह इस सोसाइटी के अंदर रहते हैं। पिछले दिनों आपको याद होगा कि इन्होंने शादमान थाने का जिस तरह घराव किया था वहाँ धरना भी दिया था, आज हम एक एहतजाज करने के लिए वहाँ गए थे, वहाँ यहाँ एहतजाज करना आपका बनता है? सुन लीजिए ना, वो पुलिस स्टेशन के बाहर करें, पुलिस स्टेशन का घराव करें, पुलिस स्टेशन के बाहर धरना दिए रखें, ट्रैफिक ब्लॉक किए रखें, सही है, हमने तो
क्या आई जी ऑफिस किस अपना जाके सेक्रेटेरिएट के बाहर जाके एहतजाज नहीं किया? हमारे एहतजाज के नतीजे में हमारी एफ आई आर के मुलजमान अगर पकड़ लिए जाते, और मैं तो अब भी देखें अब भी धीरज का मुजाहरा करना चाहिए, ठहराव का मुजाहरा करना चाहिए, तहम्मुल और बुर्दबारी से हमारे जो स्टेक होल्डर्स हैं, अभी डॉक्टर्स की ऑर्गेनाइजेशंस को, वकला की ऑर्गेनाइजेशंस को, हमारी हुकूमत को एक मसालेहती किरदार अदा करते हुए इनको बिठाना चाहिए और बात को ख़त्म करना चाहिए। ये तूल अगर पकड़ेगी तो इससे पाकिस्तान का नुकसान होगा, पाकिस्तान के शहरियों का नुकसान होगा, जो अलाज गाहें हैं या इंसाफ देने के जो इदारे हैं, हमारी अदालतें हैं, वहाँ का माहौल ख़राब होगा। हम तो अब भी कहते हैं कि आइए सब मिलकर बैठ कर अपनी अपनी गलतियों को का अयादा करें कि कहाँ किससे ज्यादती हुई है। अगर डॉक्टर इरफान की मैं अगर सोल बड़ी जुमादारी से कोई पार्टी बने बगैर एक जुमादार शहरी के तौर पर कहता हूं कि डॉक्टर इरफान की तकरीर इस सारे साने और वाके की सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है की और सोशल मीडिया के ऊपर हमारी जो साइबर क्राइम की एजेंसीज हैं वो क्या देखती रहती हैं, जब वहां से हेट और प्रवोक करने वाली स्पीचेस इस तरह स्प्रेड की जाती हैं तो उनको रोकने का एग्री मैं करता हूं कि डॉक्टर इरफान की तकरीर जो है वो एक हेट स्पीच के जिम्मे के अंदर आती है। तो अब्बास सदर साहब, क्या इसका हल बेहतरीन ये नहीं था कि आप अदालतों का दरवाजा खटखटाते, आप उस हेट स्पीच को हटाने का मुतालबा करते, आप ये कहते कि डॉक्टर इरफान के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए, बजाय इसके कि आप अस्पताल के बाहर एहतजाज करने चले गए? भाई अस्पताल के बाहर एहतजाज जहां हॉर्न बजाना भी मना है। देखें राय साहब, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ राशिद भाई की बात से। हम पाकिस्तान के पुरअमन शहरी हैं, कानून दान हैं और कानून की पासदारी का के पाबंद हैं। आप हमें मिलके सब मिलके वकील को वकील गर्दी में शामिल करने के लिए एफर्ट्स कर रहे हैं। मैं फिर दोबारा से वही बात करता हूँ कि ये जो हेट स्पीच थी वो एक शख्स उठ के हेड स्पीच कर रहा है तो क्या उसके इदारे का जो हेड है जहाँ पे वो डॉक्टर साहब बैठते हैं उनका ये काम नहीं था कि उनको सस्पेंड करते उसी वक्त? अगर कहते वकील साहब अगर नहीं किया तो आपका काम क्या है? आपकी जिम्मेदारी तो ये है कि आप कानून को अपने हाथ में ना लें, आप फिर भी कानून का रास्ता अपनाएं, कानूनी आपको चाराजोई इस हवाले से करनी चाहिए। और आप मुझे हैरत हुई कि आपने हमें भी पार्टी बना दिया, आपने अखबार नवीसों को जर्नलिस्टों को भी पार्टी बना दिया, हालांकि आपके साथ जो कुछ PIC के अंदर हुआ हम लोग तो उसकी मुखालफत करते रहे। हमने ये कहा कि डॉक्टरों ने गलत किया, ज्यादती की। बहरहाल हम ये समझते हैं कि इस मुल्क के अंदर अगर आइन और कानून नहीं होगा तो इसी तरह लोग अब कानून को अपने हाथ के अंदर लेते रहेंगे। अगर FIRें इसी तरह सिफारिशों और एहतजाजों के बाद दर्ज होंगी तो फिर लोग यूं एहतजाज करेंगे, और अगर इन एहतजाजों के बाद भी मुल्जिमान गिरफ्तार नहीं होंगे तो फिर लाशें ही गिरेंगी। खुदा ना खास्ता खाक में बदहन ये हालात मजीद अबतरी की जानिब जाएंगे अगर इन हालात को संभाला देने के लिए वकला और डॉक्टर्स कम्युनिटी ने अपना अपना किरदार अदा ना किया। अगर दोनों जानिब से अना के जिन खड़े हो गए तो फिर हमें फसाद ही फसाद नज़र आता है। जो अब तक की इतलात थी उसके मुताबिक फिरोजपुर रोड और शाहराह कायद आज़म और लोअर माल के ऊपर वकला का एहतजाज जारी है। ये एहतजाज कैसे ख़त्म होगा और आने वाले कल डॉक्टर्स का एहतजाज क्या रंग लाएगा, क्योंकि उनकी भी मीटिंग्स हो रही हैं, क्या अस्पताल बंद होंगे, क्या अदालतें बंद होंगी, तो फिर गरीब अवाम कहां पर जाएंगे? इमरान खान साहब आपने नोटिस तो ले लिया है, मैंने नोटिस ले लिया है ये कहना काफ़ी नहीं है, बल्कि इस नोटिस के नतीजे के अंदर आप तस्वीर का मामला करेंगे। जो कुछ भी हुआ है वकला और डॉक्टर्स की लड़ाई में, इसमें आपकी हुकूमत की नेग्लिजेंस शामिल है। पंजाब हुकूमत अगर थोड़ा सा विजिलेंस होती, अगर वो थोड़ा सा एहतियात के साथ दूरअंदेशी के साथ काम लेती तो आज शायद इस नहज के ऊपर ना पहुंचते। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, अपने मेजबान राय हुसैन को इजाजत दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए, क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।